हेलो दोस्तों, क्या आप लोगों ने कभी सोचा है कि क्या होगा अगर हम स्पेस में गन चलाएं? तो आप लोगों को ये तो पता ही होगा, अगर हम पृथ्वी पर गन चलाते हैं तो ग्रेविटी और एयर फ्रिक्शन की वजह से वह एक पॉइंट पर आकर रुक जाती है। पर अगर हम स्पेस में गन चलाते हैं तो ग्रेविटी और एयर फ्रिक्शन न होने की वजह से वह कभी नहीं रुकती। वह स्पेस में घूमती रहती है और वह बस तब रुकती है वह जब किसी सेलेस्टियल बॉडी या किसी प्लेनेट से टकरा जाती है। और अगर हम स्पेस में गन चलाते हैं तो हमें उसकी कोई आवाज़ नहीं आएगी, क्योंकि साउंड को ट्रैवल करने के लिए कोई मीडियम चाहिए और स्पेस में कोई मीडियम नहीं होता। स्पेस में वैक्यूम होता है, इस वजह से स्पेस में कोई साउंड नहीं होता। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना।